देख सकते हो भाई, वहाँ पे देखो BMW वाले ने एक बिग बास्केट में डिलीवरी बॉय को ठग दिया यार। देख सकते हो भाई, हम लोग जबरदस्ती किसी को बोल के अपने चैनल को सब्सक्राइब करवा रहे हैं, और ये इसको तो आप जानते हो तो भूत की स्टोरी सुनाने में नंबर 1 है। भैया सर्विस कराना है तो हो जाएगा आज। होंडा CD100 110, होंडा 110। हाँ पेड, कल आज नहीं होगा। सो हेलो गाइज, वेलकम टू आवर चैनल द बॉयज अर्निंग हो। दोस्त, आज हम लोग जा रहे हैं अपने बाइक की सर्विसिंग कराने। बहुत दिन से बाइक का सर्विसिंग नहीं कराया है। बाइक में ब्रेक शू भी शायद खत्म हो गया है। अभी जैसा ब्रेक लगाता है तो बहुत ज़्यादा आवाज़ देता है। तो आज हम लोग फाइनली, टाइम नहीं मिलता भाई, वीकडेज 6 डेज जैसा रहता है ना, टाइम हम लोग को नहीं मिलता है। और अभी हम लोग जा रहे हैं बाइक का सर्विसिंग कराने होंडा शोरूम। अब आगे देखता हूँ और चलिए फिर मिलता हूँ रोड पे। अभी हेलमेट भी तैयार है, कैमरा भी तैयार है, और थोड़ा सा व्यू ले लो आप लोग। तो गाइस, जहाँ हम लोग को अपना सर्विसिंग कराना है बस उसके करीब पहुँच ही गए। इधर साइड ना, यही बिल्डिंग है। सर्विस रोड पकड़ना है। दोस्तों, हम लोग होंडा सर्विस केयर पहुंच तो जाते हैं, लेकिन हमें सर्विस केयर नज़र नहीं आती, बल्कि हमें होंडा की शोरूम नज़र आती है। हमें समझ नहीं आता आखिर में हम जाएं तो किधर, जहाँ पे गाड़ी की सर्विस होती है। देन फिर हमें एक बोर्ड नज़र आता है जहाँ पे एक रास्ता पीछे की ओर जा रही होती है। फिर हम उसी रास्ते पे आगे बढ़ते चले जाते हैं, और देन हमें आगे पे होंडा सर्विस सेंटर नज़र आती है। होंडा सर्विस का वो क्या, होंडा सर्विस आगे से देखो, अंदर बनाया गया। सर्विसिंग के लिए ही ना अंदर तो भाई अंदर है। गाड़ी कहाँ, यहीं पे? सुनो ना भैया, गाड़ी यहाँ। चेक करते हैं। और कल मिलता है, कल 2 o'clock। कल 2 o'clock? कल आज नहीं मिलता। एक मिनट भाई, सर्विस केयर वाले हमारे गाड़ी की सर्विस करने से साफ मना कर दिया। वो कल का डेट दे रहे थे कि आप कल के डेट पे आए तो आपकी गाड़ी ठीक हो सकेगी, लेकिन हमें आज ही सर्विस करवाना था, हमें आज ही नीड थी। क्योंकि अगर आज ठीक नहीं होती तो फिर हमें कल ऑफिस जाने में काफ़ी परेशानी होगी। तो हमारा काम वहाँ बना नहीं, तो हम दूसरे सर्विस केयर की ओर निकल गए। चलो अख्तर भाई, बजे मिलेगा। 12 बजे हम लोग सुबह में ऑफिस कैसे जाएंगे? पैदल जाएंगे। तो दोस्तों, हम लोगों का काम तो वहाँ बना नहीं, तो फिर हम लोग अचानक से प्लान करते हैं कि क्यों ना सिल्क बोर्ड में भी एक होंडा सर्विस केयर सेंटर है, तो क्यों ना वहाँ जाया जाए। और हम लोग कुछ ही मिनट के बाद हम लोग पहुँच जाते हैं सिल्क बोर्ड के होंडा सर्विस केयर सेंटर पर। कभी कभी रास्ते में कुछ ऐसी चीज़ें भी हो जाती है जिसे आपको दिखाना बहुत ज़रूरी है। देख सकते हो भाई, वहाँ पे देखो BMW वाले ने एक बिग बास्केट में डिलीवरी बॉय को ठग दिया यार। अभी आपको पूरा नहीं दिखा पाया, लेकिन भयानक वो गिर गया। देख सकते हो BMW वाले बहुत देर तक गाड़ी में बैठे रहे, फिर उसको जबरदस्ती उतारा गया वहाँ से। अब देख रहे हो अपने सफाई में पूरी पेशकश दिए जा रहे हैं। देख सकते भाई, दोस्तों, हम इन ऊबड़ खाबड़ रास्तों को पार करते हुए हम हाईवे की तरफ निकलते हैं,
और हाईवे से थोड़ी आगे जाने के बाद हम अपने सेकेंड डेस्टिनेशन तक पहुंच जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ भी हमें वही सेम चीज़ सुनने को मिली जो हमने इससे पहले सुना था कि आज आपका काम नहीं हो सकता है। भैया सर्विस कराना तो हो जाएगा आज। हाँ, होंडा CD100 110, होंडा 110। हाँ पेड कल है, आज नहीं होगा। कुछ ऑप्शन नहीं है। हमें फिर एक निराश के साथ वहाँ से वापस लौटना पड़ा, क्योंकि हम लोगों का काम तो वहाँ से बना नहीं, लेकिन हमें आज ही करवाना था और हमारे पास समय बिल्कुल कम थी। तो फिर हम लोग सडनली प्लान करते हैं कि क्यों ना कोरमंगला जाया जाए, क्योंकि कोरमंगला में भी एक होंडा की सर्विस सेंटर है। तो फिर हम लोग यहाँ से कोरमंगला की तरफ निकल पड़ते हैं। लेकिन एक चीज़ और बताना चाहता हूँ यार, कि अगर आप बेंगलोर आते हो और बेंगलोर की ट्रैफिक को फेस नहीं किया तो कुछ नहीं किया यार। जैसा कि आप वीडियो में देख ही पा रहे हैं कि कितनी ट्रैफिक है। सबसे पहले वो सामने वाली सिग्नल खुलती है, फिर राइट साइड की खुलेगी, देन फिर हम लोगों का नंबर आएगा और फाइनली हमारी सिग्नल खुल चुकी है। अब हम लोग चलते हैं कोरमंगला की तरफ। देख सकते हो भाई, हम लोग अब तीसरी शोरूम आ गए हैं होंडा की, चेक करने के लिए कि यहाँ पे हमारा सर्विसिंग होगा कि नहीं होगा। देख लो भाई, यहाँ पे एंट्री लेते हुए देख, अब यहाँ होगा नहीं होगा वो। हाँ ये भी सही बोल रहा है भाई। पूछताछ करते हुए तो भाई साहब यहाँ भी हमारा काम नहीं बना। हम लोगों ने सोचा कि शायद यहाँ हमारा काम बन जाए, लेकिन यहाँ भी इन्होंने बोल दिया कि आपका काम कल 2 बजे तक होगा। और ये बात सुनकर हम लोगों को काफ़ी टेंशन होने लगी, क्योंकि अब बज चुके थे दोपहर के 1 और हमें जल्दी से सर्विसिंग कराना था गाड़ी का। तो फिर हम लोगों ने वहीं पे खड़े होकर के नेट में एक्सप्लोर किया कि शायद इस एरिया के आसपास में कहीं ना कहीं होंडा की सर्विस सेंटर होगी। तो फिर कुछ देर के बाद हमें एक सर्विस सेंटर मिली जो कि BTM फर्स्ट स्टेज में पड़ती है। फिर हम लोग कोरमंगला से BTM फर्स्ट स्टेज की तरफ गए। तो फाइनली हम लोग अपने चौथे सफ़ायर होंडा में आ गए हैं। अब इसकी सर्विसिंग कहाँ है मेरे को पता नहीं, अभी जा रहा हूँ अंदर, तो उसके बाद पूछता हूँ भाई सर्विसिंग कहाँ करानी है गाड़ी की। देखो सफ़ायर होंडा आ चुका हूँ और गाड़ी का सर्विसिंग में देता हूँ। नया गाड़ी में वाह आजकल सर्विसिंग। आज मिल जाएगा, आज हो जाएगा। हमको 4-5 दिन मिलेगा ना, कोई दिक्कत नहीं, रुक जाएंगे। देखना अक्सर देख सकते भाई, गाड़ी की स्टॉक देखो कितनी गंदी है यार। तो फाइनली गाइस सफ़ायर होंडा आने के बाद हमें थोड़ा तसल्ली मिला, क्योंकि इन्होंने कहा कि आपका काम 5 बजे तक करके दे दिया जाएगा। तो हम लोगों ने यहाँ पे गाड़ी जमा कर दी, चाबी इनको दे दिया और जो भी फॉर्मेलिटीज़ थे निभाने वो हमने पूरे कर दिए। और अब हम बस इंतज़ार में हैं कि हमारा गाड़ी
प्रॉब्लम नहीं, सही सलामत सर्विसिंग होके हमें टाइम पे मिल जाए। लीकेज कर रहा है ये देखो। और आप देख पा रहे हैं कि सूरज भैया को पूरा बता रहे हैं कि गाड़ी में क्या क्या दिक्कतें आ रही हैं, क्या क्या फॉल्ट है, और भैया ये सारी प्रॉब्लम अपने फ़ोन में नोट डाउन करते चले जा रहे हैं। खत्म हो गया। फाइनली 5:30 बजे तक इंतज़ार करने के बाद हमारी गाड़ी सर्विसिंग करके दे दी गई, और अब गाड़ी हमें मिल चुकी है और पैसा भी हम लोगों ने पेड कर दिया। अब हम लोग यहाँ से निकलने जा रहे हैं अपने एक फ्रेंड के पास। तो चलिए अभी हम आपसे मिलेंगे अपने फ्रेंड के घर पे। यही वाला और ऊपर और ऊपर सर नहीं क्या ब्रो क्या कर रहा है? अरे क्लीन कर रहा था। सो गया था ना मैं। कसर नहीं में छोड़ेगा, मतलब कहीं भी नहीं छोड़ोगे। मेरे घर का तोड़ देने वाले हो क्या? ये देख सकते भाई साहब, इनकी सुबह अभी हुई है। मेरी सुबह कब की हुई है भाई, बट अभी ये कर रहा हूँ, सब घर क्लीन कर रहा हूँ। न्याला, अरे वाह, सब लोग एक ही टाइम पे है। भाई अभी दिखाते अख्तर अपना कुछ कलाकारी दिखा रहे हैं। कलाकारी होता है कि नहीं? अरे कहना क्या चाहते हो? कलाकारी, हाँ कुछ कलाकारी दिखा रहे हैं। आपको दिखाता हूँ भाई। मैं सोचता था क्या ड्राइंग बनाते होंगे, लड़का ड्राइंग भी अच्छा बनाता है। देखो ये कौन सा बोर्ड बोलते हैं नमीन? इसको ये बच्चों का ही वो प्रैक्टिस के लिए बोर्ड यूज करते हो। हाँ बच्चों के लिए, लेकिन बड़े लोग लेके यूज कर रहे हाँ, हैं, बड़े टाइम लोग पास भी कर कर रहे सकते हैं। हैं, टाइम पास कर सकते हैं। एक्टर ब्रो Skills अब दिखाता हूँ ड्राइंग भाई, देख सकते हो। हाँ तो डायरेक्टर ब्रो पूरा लगा हुआ, देखिए ध्यान में भाई। अब शांतनु सर तुम ही बनेगा घुटवा का, टेंशन मत लो। देख सकते हो भाई ड्राइंग अख्तर का। और नेक्स्ट शांतनु सर बन रहा है कि क्या बन रहा है? शांतनु सर नहीं बन रहा। शांतनु दास भाई जिसका नाम ले रहा हो ना, वो बहुत अच्छा ड्राइंग करते हैं। भाई इतने जोश में आ गए हैं नवीन भाई साहब, अब देख सकते हो पूरा फाइल निकाल लिए हैं। रहा नहीं जाता भाई अपनी इज्जत बचाने के लिए। इज्जत बचेगा ना? बचेगा ना भाई। क्या बोलता अख्तर? मतलब क्या ही इज्जत है उसमें, हम जो करते हैं हम बता रहे हैं, इज्जत तो बचाएंगे। मान मर्यादा इज्जत प्रतिष्ठा सब लगा हुआ दाव पे। देख लो भाई ड्राइंग नवीन की। ये नवीन पहले ऐसे दिखता था। किसका फोटो है? मेरा ही है वो। कबीर सिंह अभी नहीं मैच कर रहे, देखो दोनों को मैं ले रहा हूँ दाढ़ी एक ही फ्रेम में। तो हो जाएगा। हाँ अब दूसरा अभी है, अभी है। ये भी नवीन है पीछे से। ये साइड से है। एक कोरियन का ऐसे ट्राई किया था, वीकनेस लग रहा है, कोरियन ही है वो। चलो भाई ये बहुत इजी था ये, इसीलिए ये देखो, ये मस्त है। एक नाइट ये killer देख सकते हो eye भाई। किलर आई लुक। आहा, कब से ये शौक पाल लिया है नवीन? अरे मेरे को भी बहुत शौक था भाई ड्राइंग्स का, मतलब उतना बाद में बनाया नहीं, बट पहले फोन आने से पहले तो बहुत कलाकारी की है। तो शौक किसके लिए मिटा लिया भाई? वो शौक जब फोन आया था हाथ में, हाँ फोन आने के बाद ये सब कलाकारी छूट जाता है। अच्छा टाइम तुम फोन में नहीं भाई, ये गलत चीज बोल रहे हैं। ये सच किसी है। के लिए शौक छोड़ दिए वो बात बोलो, नहीं नहीं सच है, असली बात ये बोलो। सच है ब्रो। फोन आने के बाद ना
तुम फोन में लगे रहते हो, काम नहीं करते, काम का चीज ही नहीं करते। देखो ज्ञान की बातें सिर्फ कैमरा में होती है, ठीक है। रियल में ऑफ द कैमरा बात करूंगा ना, अब तो कैमरा गाना लगा के घूमते रहेंगे। गाना बजा के और स्पीकर पे गाना लगा के नाचते रहेंगे। बिल्कुल। देख सकते हो भाई, हम लोग जबरदस्ती किसी को बोल के अपने चैनल को सब्सक्राइब करवा रहे हैं, और ये इसको तो आप जानते हो। तो भूत की स्टोरी सुनाने में नंबर 1 है, और आगे भी स्टोरी आने वाला है इसका। देख लो भाई, क्या हाँ सेम। मार सब्सक्राइब, मार जल्दी मार। hit the like button। Dude, first click on it। देख लो भाई, हो गया सब्सक्राइब।